तो गाइस यार अमेरिका में मेरा एक दोस्त है, तो उससे मैंने कहा कि भैया हमें हवाई जहाज बनाना है, तो उसके लिए जितनी भी चीजें चाहिए वो पैक करे और हमें भेज दे। तो फाइनली गाइस पार्सल हमें रिसीव हो गया है। इसे खोलते हैं, देखते हैं कि कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं, उसके बाद में उसे असेंबल करते हैं और बनाते हैं हवाई जहाज और फिर उड़ाते हैं आपके साथ में ही। अब इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं वो आपके सामने ही इसे खोलते हैं और देखते हैं कि क्या क्या चीजें हमें इसके अंदर देखने को मिल जाती है। तो भैया बाहर से आया है प्रोडक्ट, उम्मीद करते हैं कि कस्टम्स के अंदर कोई भी चीजें टूटी फूटी ना हो। वाह, तो गाइज यार इस बॉक्स के अंदर आप देख सकते हैं कि काफी सारी चीजें हैं। एक एक करके मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या चीजें हैं। ये आई थिंक विंग है। अब हमारे पास है ये फ्यूजलाज, यानी कि मेन बॉडी जिसपे आई थिंक कि जितने भी विंग वगैरह है वो अटैच होंगे। तो हमारी हवाई जहाज आप देख सकते हैं कि इतनी लंबी होने वाली है।